My name is शिवांगी पांडे, studying class 4th। मैं आप लोगों के सामने कश्मीर में हिजबुल मुजाहिदीन के आतंकवादी बुरहानी के जनाजे में शामिल हजारों की भीड़ से अमरनाथ यात्रा रोके जाने पर आक्रोश व्यक्त करती हुई एक नई रचना सुनाने जा रही हूँ। उसकी लाइनें कुछ इस प्रकार हैं। शव यात्रा ने रोक दिया है शिव यात्रा को घाटी में, शव यात्रा ने रोक दिया है शिव यात्रा को घाटी में, नागफनी के पेड़ उगे हैं केसर की परिपाटी में। आतंकवाद का धर्म नहीं है चिल्लाते जो घूम रहे, आतंकवाद का धर्म नहीं है चिल्लाते जो घूम रहे, इनके साथी कश्मीर में आतंकी को चूम रहे। नील गगन फट सकता था उनके जिहादी नारों से, नील गगन फट सकता था उनके जिहादी नारों से, और जनाजा ऐंठ रहा था लोगों के अंबारों से। जो भारत में विस्फोटों का मर्म जान ना पाएंगे, जो भारत में विस्फोटों का मर्म जान ना पाएंगे, वो लोग कभी आतंकवाद का धर्म जान ना पाएंगे। आँख खोल इनके जिहादी मंसूबों को पहचानो, आँख खोल इनके जिहादी मंसूबों को पहचानो, बुरहानी के पीछे लाखों याकूबों को पहचानो। अपने घर पे राष्ट्रभक्ति का टूटा दर्पण रखते हैं, अपने घर पे राष्ट्रभक्ति का टूटा दर्पण रखते हैं, ये दुष्ट हिंदुस्तानी तन में पाकिस्तानी मन रखते हैं। ऐसे भारत के मानचित्र का सिर खंडित हो जाएगा, ऐसे भारत के मानचित्र का सिर खंडित हो जाएगा, एक दिन पूरा भारत कश्मीरी पंडित हो जाएगा। मातृभूमि की रक्षा में मस्तक पर तिलक लगाने दो, मातृभूमि की रक्षा में मस्तक पर तिलक लगाने दो, सेना संसारे बजरंगी कश्मीर में जाने दो। 4 सितारा टांगे तब हर एक किला ढह जाएगा, 4 सितारा टांगे तब हर एक किला ढह जाएगा, पाकिस्तान बनाने का सपना सपना रह जाएगा। ले लेंगे सारा हिसाब सेना पर फेंके पत्थर का, ले लेंगे सारा हिसाब सेना पर फेंके पत्थर का, घाटी से दाग मिटा देंगे हम धारा 370 का। तब हथगोले वाला बागी बम ओले को पूजेगा, तब हथगोले वाला बागी बम ओले को पूजेगा, कश्मीर की गलियों में बस हर बम बम गूंजेगा। नया तीसरा खोल जब कैलाश का राजा निकलेगा, नया तीसरा खोल जब कैलाश का राजा निकलेगा, सभी जनाजे वालों का उस रोज जनाजा निकलेगा, सभी जनाजे वालों का उस रोज जनाजा निकलेगा। जय हिंद, जय भारत।